अस्सलाम वालेकुम उसाम भाई, आपका पिस्टल लोगे चिकल, इसका फिनिशिंग वगैरह चिकल है, काफ़ी प्यारा पिस्टल है। इसको देख लें, कुछ एक डॉट वगैरह कुछ भी नहीं होगा। फुल 40-41 मटीरियल में, बैरल में हार्ड क्रोम है। अभी इस पे चलाते 10 राउंड लोड किया है मैंने मैगज़ीन, अभी चलाते देख ले। जिसको भी चाहिए कमेंट में नंबर दे देते हैं, आप लोग रब्ता कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।